अस्सलाम वालेकुम। साजिदा मुजीब का सलाम। आज आपके साथ जो रेसिपी शेयर कर रही हूँ वो बहुत ही ज़रूरी बनाना थी। रमज़ान स्पेशल के प्रोग्राम कर रही हूँ तो मैं बना रही हूँ ये चिकन के साथ कचौरी। चिकन कचौरी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर जो चीज़ें ली हैं वो इस तरह से होंगी। आइए देखते हैं मैंने ये होममेड चिकन कचौरी किस तरह से बनाई है। ऑयल अब डाल दूँगी इसमें ये चिकन। मिक्स करेंगे। अब मैं डाल दूंगी इसमें अदरक लहसुन चॉप किया हुआ। इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। आंच को थोड़ा तेज़ रखेंगे। अब मैं डाल दूंगी इसमें ये प्याज, चॉप की हुई प्याज 2 अदद ये डाल देंगे। वाइट पेपर 1 टेबल स्पून डालेंगे। ये देखिए वाइट पेपर। ब्लैक पेपर हाफ टेबल स्पून। 1 अदद टमाटो डाल देंगे। थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे और 1 हरी मिर्च डाल देंगे। ये सब डाल के मैं इसको तेज़ आंच पर कर रही हूँ। यहाँ पे भून रही हूँ। आंच को तेज़ रखा हुआ है मैंने। तेज़ आंच पर इसको थोड़ा सा भून लेते हैं। अब मैं डाल रही हूँ इसमें टोमेटो केचप तकरीबन 4 टेबल स्पून ये डाल देंगे और इसके साथ भी करेंगे इसको मिक्स। और चूल्हा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ शुरू कर रही हूँ। सबसे पहले डो बनाएंगे। मैंने लिया है यहाँ पे ये 2 कप फ्लोर ये डाल देंगे एक बड़े बर्तन के अंदर। और मैं ले रही हूँ यहाँ पे घी, तो 1 टेबल स्पून डाल देंगे ये घी। और इसके साथ ही मैं डाल रही हूँ इसमें ये थोड़ा सा हस्बे ज़रूरत नमक डाल देंगे हस्बे ज़रूरत। तकरीबन ये हाफ टेबल स्पून है। अब इसको करेंगे अच्छे से यहाँ पे मिक्स कीजिए अच्छे से। अब मैं डाल रही हूँ इसमें थोड़ा थोड़ा पानी, ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा डाल के आप इसका डो बना लीजिए। डो को अच्छा होना चाहिए, ज़्यादा नरम नहीं होना चाहिए, ज़्यादा सख्त भी नहीं होना चाहिए। पानी आप थोड़ा सा हाथ में लेके फिर आप थोड़ा थोड़ा सा आप इसको गूंद लीजिए इस तरह से। ये देखिए मिक्स किया है। अब इसको मसल के हम इसको अच्छे से गूंद रहे हैं। व्यूअर्स सब बाउल ले लिया, हाथ को मैंने लगाया है थोड़ा सा ये घी और ये जो इसका बनाया है मैंने डो, इस डो को अच्छे से मैं यहाँ पे इस बाउल में रेस्ट करने के लिए रखूँगी। व्यूअर्स ये आटा देखिए बिल्कुल इसका डो बन चुका है। ये थोड़ा सा डो ले लूँगी। अब इसका एक मैं बना रही हूँ, ये एक लोई बना रही हूँ इस तरह से। थोड़ा सा डाल देंगे ये सूखा मैदा। अब इसकी एक छोटी सी रोटी बेल लेते हैं इस तरह से। ये देखिए ये चिकन की स्टफिंग मैंने निकाल दी है प्लेट के अंदर और इसको किया है मैंने ठंडा। इसका 1 चम्मच भर लेंगे और ये डाल देंगे इसके बीच में इस तरह से। अब इसको हाथ में उठाया, एक कोने को दूसरे कोने से इस तरह से मिला देंगे। अब इस कोने को इस कोने के अंदर मिला देंगे
और इस तरह से इनको चारों तरफ से इस तरह से इसको थोड़ा सा मोड़ लेते हैं। ये देखिए, थोड़ा सा मोड़ के, ये देखिए व्यूअर्स, एक बार फिर आपको बता देती हूँ, ये मैंने छोटी सी एक रोटी बेल दी है। अब ये जो मैंने बनाया है चिकन की स्टफिंग जो मैंने बनाई है, ये इसके बीच में रखेंगे। ये देखिएगा, अगर आपसे बाइंडिंग नहीं हो रही है तो मैंने ये जो एक घोल बनाया है, मैदा और 2 टेबलस्पून और पानी 2 टेबलस्पून, इसको ये साइडों में आप थोड़ा सा ये लगा दें। ये चिकन की कचौरी जो बना रही हूँ, अब एक कोने को दूसरे कोने के साथ इस तरह मिलाइए। ये देखिए, अब इस कोने को इधर ले आइए और इस कोने को इधर ले आइए। ये देखिए, फिर इन दोनों को इसके साथ मिलाइए और इन दोनों को इनके साथ मिलाइए और ये इसको थोड़ा सा आप इस तरह से मोड़ लीजिए। ये देखिए, चिकन की कचौरी बिल्कुल तैयार है। व्यूअर्स, इस तरह से मैं ये चिकन की कचौरी बना रही हूँ। फिर इसको थोड़ी देर रेस्ट करवाएंगे और फ्राई करेंगे। व्यूअर्स, मैंने यहाँ पर ये 1 kg ऑयल है, इसको मैं यहाँ पे कर रही हूँ गरम। थोड़ा सा गरम करेंगे, ज़्यादा नहीं करेंगे। और अब ये कचौरी इसके अंदर मैं डाल दूँगी। देखिए, ज़्यादा ऑयल गरम नहीं करेंगे। ये देखिए, ज़्यादा ऑयल गरम नहीं है, वरना ये अंदर से कच्ची रह जाएंगी। आहिस्ता आहिस्ता आप इसमें डालते जाएं और ये आहिस्ता आहिस्ता ये फ्राई होती जाएंगी। ऑयल को ज़्यादा गरम नहीं करना है, ये खुद ही आहिस्ता आहिस्ता यहाँ पे फ्राई होके ऊपर आ जाएंगी और फिर हम इसकी साइडों को करेंगे चेंज। ये देखिए, आहिस्ता आहिस्ता फ्राई हो रही हैं। ये देखिए, फूल के बड़ी हो रही हैं। अब इनकी साइडों को चेंज करेंगे। ये साइड्स चेंज कर दीजिए। आंच को बिल्कुल हल्का रखना है, वरना ये अंदर से कच्ची हो जाएंगी। आहिस्ता आहिस्ता हल्की आंच पे ये फ्राई हो रही हैं। ये देखिए, फिर इसकी साइडों को चेंज कीजिए आहिस्ता आहिस्ता। ये कचौरी देखिए फूल के बड़ी हो रही है। फिर इसको चेंज कीजिए। हर थोड़ी देर के बाद इसकी साइडों को चेंज करके हम इसको फ्राई कर रहे हैं। व्यूअर्स, अब इसकी आंच को मैंने तेज़ किया है। अब इसको हम फ्राई करके कलर दे के यहाँ पे डिश आउट कर देंगे। व्यूअर्स, ये कचौरी बिल्कुल फ्राई हो चुकी हैं। अब मैं इसको कर रही हूँ यहाँ पे डिश आउट, निकाल देंगे। व्यूअर्स, ये चिकन कचौरी बिल्कुल तैयार है, रमज़ान स्पेशल। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए, आप इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें। साजिदा मुजीब को दें इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।